2 pounds boneless chicken, half teaspoon namak, 1 tablespoon chili paste, 1 tablespoon ginger garlic paste, 1 teaspoon cumin powder, half teaspoon white pepper powder, 1/4 teaspoon orange food color, 1 tablespoon lemon juice, bunch of curry leaves। 1 या 2 अंडे ले लें आप। उसमें डालेंगे हाफ टी स्पून पिसी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून धनिया का पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर, 2 टेबलस्पून मैदा, 2 टेबलस्पून कॉर्न स्टार्च। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे 1 टेबलस्पून पानी के साथ और इस पेस्ट को हम चिकन पे लगा देंगे। अंडे आप 2 भी ले सकते हैं, अगर अंडा कम लगे तो और डाल सकते हैं इसमें। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद गहरी कढ़ाई में से तल लें। 5 मिनट इसे हमें तलना है, बिल्कुल पकौड़ों की तरह दोनों साइड से। पकौड़े बहुत ही चटपटे मज़े के बनते हैं बेसन के बगैर। चिकन पकौड़ा हमारा डन है। बनाकर ज़रूर देखिएगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा हमारी रेसिपी कैसी लगी। थैंक यू।